नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल न्यूरोथेरेपी विद डॉक्टर BC अधिकारी में। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं अपने इस छोटे से YouTube चैनल के माध्यम से आपको बिना दवाई, बिना किसी इंस्ट्रूमेंट के घर बैठे बैठे कुछ ऐसे आसान से ट्रीटमेंट बताता हूं जो आपकी गंभीर से गंभीर बीमारियों में आपको बहुत ही लाभदायक होंगे। और ये ट्रीटमेंट ऐसे होते हैं कि इनको आप अपने घर में, ऑफिस में, ट्रेन में, फ़्लाइट में, बस में, कहीं पर बैठे हैं आराम से इजीली कर सकते हैं। इसमें आपको किसी दूसरे की भी हेल्प की ज़रूरत नहीं है। कुछ ट्रीटमेंट तो ऐसे हैं जिनको आप खुद कर सकते हैं, हाँ कुछ में आपको दूसरे की ज़रूरत होगी। देखिए, नेचुरोथेरेपी और न्यूरोथेरेपी इसमें दोनों ही प्रैक्टिस करता हूँ। तो इनका एक सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है कि अनलाइक द मॉडर्न मेडिसिन, एलोपैथ की तरह ये आपके शरीर में दवाइयों को डंप नहीं करते हैं, उनके साइड इफ़ेक्ट्स नहीं देते हैं और आपके इंटरनल सिस्टम को नेचुरल तरीके से ठीक करके आपके डिसीज़ को क्योर करते हैं। तो आज का हमारा सब्जेक्ट है खांसी, जो बहुत ही कॉमन है। विंटर्स में तो ऑलमोस्ट कोई ऐसा आदमी नहीं होगा जिसको एक बार अपने जीवन काल में खांसी नहीं होगी। और आज मैं आपको बताऊंगा कि खांसी क्या है और ये कफ कितने प्रकार का होता है, क्यों होता है और कैसे ये क्रॉनिक कफ धीरे धीरे अस्थमा में कन्वर्ट हो जाता है, या अस्थमा का एग्रीवेशन कैसे होता है, जेनेटिक कारणों के अलावा क्या क्या हम ऐसे प्रिकॉशंस लें। इसके अलावा कुछ घरेलू नुस्खे भी बताऊँगा छोटे से कि इसको आप घर में बैठ के कुछ हर्ब्स जो यूज़ करते हैं उन हर्ब्स को यूज़ करके आप इमीडिएट रिलीफ ले सकते हैं। उससे पहले हमारे साथ एक छोटी सी बच्ची है, नव्या अग्रवाल। ये 6 साल की है और 7 साल की है और फर्स्ट क्लास में पढ़ती है बेटा, फर्स्ट में पढ़ती है। बहुत स्मार्ट लड़की है, बहुत ही इंटेलिजेंट है और ये अपने बारे में बताएगी पहले, फिर इसकी मम्मी से पूछेंगे ये मेरे पास किस समस्या के लिए आए थे और अब इनके बच्चे को कैसा लग रहा है और इससे पहले इन्होंने कहाँ दिखाया, कहाँ इलाज कराया, वो भी सब। अब बताओ बेटा। मेरा नाम है नव्या अग्रवाल, मैं बीजीबी से पढ़ती हूँ। ओके बेटा, आपकी खांसी कैसी है? ठीक है। सही है? हाँ। ABCD आती है आपको? हाँ। ओके। अब आप सब कुछ खाना चाहती हो? हाँ। दही, आइसक्रीम। अच्छा, दही भी खाना है? आइसक्रीम भी? कुल्फी भी? हाँ। फालूदा भी? हाँ। ओके। पहले खा पाती थी सर? नहीं। कोई बात, चलिए आप ऐसा है कि मम्मी से बात करते हैं। मैडम ये है, नमस्ते मैडम। अब आप बताइए, आप आ जाओ मेरे पास आ जाओ मैडम। आप यहाँ बैठ के बताइए आराम से। कुछ हमारे दर्शकों को बताइए कि आपकी बच्ची का क्या प्रॉब्लम थी और आपने कहाँ इलाज कराया, कितने समय तक इलाज कराया, हॉस्पिटलाइज जो रहे उसका भी बताइए। हाँ, मेरी बेटी को बहुत खांसी थी। मैं यहाँ खांसी की उससे आई थी। इसको इतनी खांसी थी कि कंटिन्यू ये दिन भर खांसती रहती थी। खांसी की वजह से ये प्रॉपर ढंग से खाना भी नहीं खा पाती थी, स्कूल भी नहीं जा पाती थी। अब मैं जब से यहाँ पर आई हूँ इसको बहुत आराम है। अब मुझे यहाँ आए 2 महीने से ऊपर हो गया है, अब इसको इतना आराम है। मैं मेन खांसी के लिए आई थी, मगर खांसी के साथ साथ इसको क्या बोलते हैं, पेट में भी आराम है। अब ये ढंग से खा भी लेती है, सुबह नाश्ता भी करती है, सब करती है, स्कूल भी प्रॉपर जा रही है, बिल्कुल ठीक है। और मैं यहाँ आने से पहले मैंने बहुत जगह दिखाया है इसको, एलोपैथिक में, होम्योपैथिक भी इसका 1.5-2 साल चला। एलोपैथिक भी इसका चलता ही रहता था। जब तक दवाइयाँ चलती थी तब तक ये ठीक रहती थी। उसके बाद दवाइयाँ जैसी बंद करी, डॉक्टर ने बोला बंद कर दो, दवाई की ज़रूरत नहीं है। उसके फिर दूसरे तीसरे दिन से फिर वैसे ही हो जाता था। इसको बहुत दिक्कत होती थी, बिल्कुल भी ठीक नहीं थी, बिल्कुल भी। मतलब इतना जुकाम इसको, इस बार तो इसको गर्मी में भी बिल्कुल रेगुलर जुकाम रहा। और मैं जब से यहाँ पे आई हूँ, मेरे को 2 महीने हो गए, तब से मेरी बच्ची बिल्कुल बढ़िया है। अब इसको कोई दिक्कत नहीं है। सर ने मेरे को थेरेपी बता रखी है, सर थेरेपी करते हैं, उसको बहुत आराम है। मैं भी इसको घर में दे देती हूँ जैसा जैसा मुझे सर ने बता रखा है। अब बिल्कुल ये ठीक है, आराम से अपने सारे काम कर रही है। अब मुझे कोई टेंशन भी नहीं है। यहाँ आने से पहले मेरी बच्ची एडमिट भी रही हॉस्पिटल में, उसके बाद भी इसको बहुत दिक्कत रही। वहाँ से आई, उसके बाद भी इसको मतलब ये रही पूरा 10 दिन। 10 दिन एडमिट रही। 10 दिन आपका लाखों रुपये, कितने रुपये खर्च हो गया? मेरा कम से कम 1.5-2 लाख से ऊपर ही लगा है। हाँ,
टोटल 10 से ऊपर ही लगा है इसमें। सॉरी आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ। एक मध्यम वर्गीय परिवार के लिए 1.5-2 लाख रुपए की हम सब लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंस होती है। और साथ साथ जो मानसिक रूप से जो प्रताड़ना मिलती है कि बच्चा हॉस्पिटल में एडमिट है, पैसा तो जा ही रहा है, साथ में समय भी जा रहा है और मानसिक वेदनाएं भी हम सह रहे हैं। तो वो एक माँ पे क्या गुजरती है उस स्थिति का, ये अच्छी तरह से बता सकती है इस बारे में। मेरी बच्ची तो उसके बाद भी ठीक नहीं हुई, हॉस्पिटल में एडमिट थी तब भी ठीक नहीं हुई। मुझे यहाँ मेरी दीदी ने बताया, मेरी दीदी ने बोला कि यहाँ सर के पास जा, भी ज़रूर ठीक होगी, और हुआ भी यही। मैं आई यहाँ पर, मैं मेन इसकी खांसी के लिए आई थी, मगर खांसी के अलावा भी इसके बॉडी की बहुत ऐसी चीज़ हैं जो अब मैं देख रही हूँ। इसको बहुत आराम है, हर चीज़ में आराम है इसको, ऊपर से लेकर नीचे तक हर चीज़ में आराम है। अब ऐसी कोई चीज़ नहीं बची है कि इसको दिक्कत होती है। खाना भी आराम से खा रही है, नाश्ता भी कर रही है, अब स्कूल जाती है नाश्ता करके जाती है, वरना ये पहले इसको कोई मतलब नहीं था नाश्ता वास्ते। दूध भी पीती है, सब कुछ मतलब बढ़िया है, बहुत आराम है, बहुत बहुत बढ़िया। ओके मैम, थैंक यू। आपको मतलब कोई दवाई खिलाई हमने कुछ? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, सर ने कोई दवाई भी नहीं दी। ओके, बिल्कुल भी दवाई नहीं दी, बिना दवाई के बिल्कुल ठीक है। नहीं कोई इंस्ट्रूमेंट यूज तो नहीं किया? कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। देखिए नेचुरोथेरेपी का जैसे मैडम ने बताया कि न्यूरोथेरेपी का और नेचुरोपैथ का ये फ़ायदा है कि इसमें हम आप ज़रूरी नहीं कि मेरे पास ही आएँ, आपके आसपास अगर कोई भी नेचुरोपैथ की प्रैक्टिस करते हैं या कोई भी न्यूरोथेरेपिस्ट है तो आप उनसे मिलें। अगर आपको किसी भी रोग से आप पीड़ित हैं, कोई भी गंभीर से गंभीर रोग, वो आपकी काफ़ी मदद कर सकते हैं। अगर कोई ऐसी बीमारी जो लाइलाज है तो मैं ये नहीं कह सकता वो 100% ठीक कर देंगे करके, लेकिन आपको वो ऑलमोस्ट 80 to 90% रिलीफ दे सकता है, वो भी बिना किसी दवाई के, बिना किसी मशीन के। अब हम बात करते हैं कि खांसी क्या होती है। देखिए हमारा क्या होता है, आप बेटा थोड़ा नीचे आवाज़ ऐसे बढ़ेगा। देखिए हम इस खांसी को समझने के लिए हम धीरे से पहले ये समझते हैं कि हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या है। हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम में हमारे नोस्ट्रल, एपिग्लोटिस, फेरिंक्स, लैरिंक्स, ट्रैकिया के बाद ये ब्रोंकस के बाद ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स और फिर एल्वियोलाई। मतलब एल्वियोलाई वो लास्ट पॉइंट, मैंने बिल्कुल एक ट्री की तरह, जैसे एक पेड़ होता है, पेड़ की पूरी ब्रांचेस होती हैं, वो पूरा डिटेल में आपको ये अभी इलेबरेट किया है। अब यहाँ पर क्या होता है, ब्रोंकस ट्रैकिया से ऊपर के पार्ट का कोई भी इन्फेक्शन होता है उसको हम कहते हैं अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, मतलब URTI। ब्रोंकस से नीचे का कोई इन्फेक्शन है तो उसको कहेंगे हम LRTI, लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। अब अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में आपका जो होता है साइनोसाइटिस हो गया है, टॉन्सिलाइटिस हो गया, फेरेंजाइटिस हो गया, ओटाइटिस मीडिया हो गया, हेपेटाइटिस एक्सटर्ना हो गया, ये सब हो जाते हैं। और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस में आपके जो होता है ब्रोंकाइटिस हो गया, निमोनिया, अस्थमा, कार्डियक अस्थमा, ब्रोंकियल अस्थमा, ये बहुत सारे ऐसी टर्मिनोलॉजी हम यूज़ करते हैं, प्लूराइटिस और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जो फर्दर हम चेक करने को पता करते हैं। मैं आपको वो ट्रीटमेंट बताने जा रहा हूँ कि जो सब में काम करेगा। देखिए अभी इन्फेक्शन जब होता है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का तो वो 2 कारणों से मेन होता है, एक होता है वायरल और एक होता है बैक्टीरियल। वायरल में बेसिकली क्या होता है कि रोटावायरस होता है या इन्फ्लुएंजल वायरस होता है। और जब बैक्टीरियल इन्फेक्शन की बात करते हैं तो बैक्टीरिया में बहुत सारे बैक्टीरिया आ जाते हैं, आपके स्टेफ ऑरियस आ जाता है, स्ट्रेप्टोकोकस पाइजनस आ जाता है, H इन्फ्लुएंजा, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा आ जाता है, P निमोनिया आ जाता है, फिर ट्यूबरक्लोसिस भी आ जाता है और साथ और भी कई वायरस हो जाते हैं। अब अगर ये कोई भी इन्फेक्शन है तो उसके कारण क्या होता है, देखिए हमारी जो ब्रोंकियस हैं, जो हमारी ब्रोंकियोल्स हैं, ब्रोंकियोल्स मतलब जो जहाँ से हवा जाती आती है वो इस एक होल जैसे नलियाँ जैसी है, इस नलियों में किसी भी कारण से सूजन आ गई तो इन नलियों का जो डायमीटर है वो कम हो जाता है। देखिए मैं ऐसे दिखा रहा हूँ आपको, ऐसे देखिए ये है, अगर ये इतनी बड़ी, मान लीजिए से फॉर एग्जांपल अगर इतना बड़ा होल है, अगर इसके चारों ओर सूजन आ गई है तो ये होल छोटा हो जाता है। छोटा हो गया तो यहाँ से हवा जाना आना कम हो गई। जब हवा जाना आना कम हो गई तो फिर पेशेंट को क्या होता है, पेशेंट सांस खींच के लेता है, तेज खींचने की कोशिश करता है। अब इसमें 2 कंडीशन आती हैं, या तो हमारा ये ब्रोंकाई अंदर को जाएगा या फिर बाहर को, ये जो एडम एप्पल कहते हैं, अगर ये अंदर को जा रहा है
तो हमारे इसके डायग्नोसिस का तरीका अलग है। अगर ये बाहर को आ रहा है तो इसके डायग्नोसिस का तरीका अलग है। दैट फर्दर हम बहुत सारे डायग्नोसिस और करते हैं। कहने का मतलब ये है कि हम बहुत डीप में जाके डायग्नोस करते हैं। दूसरी चीज़, जब ये ब्रोंकियोल्स का डायमीटर छोटा हो गया, ये फिर यहाँ क्या होता है, हवा जाती जाती है, मॉइस्चर आ रहा है या इन्फ्लेम्ड हो गया एरिया, तो यहाँ पर इन्फेक्शन के कारण म्यूकस जमा होना शुरू हो जाता है। म्यूकस जमा शुरू हो जाता है तो हम बेसिकली खांसी को दो कैटेगरी में बांट सकते हैं, एक प्रोडक्टिव कफ और एक नॉन प्रोडक्टिव कफ। मतलब एक बलगम वाली खांसी और एक सूखी खांसी। सूखी खांसी में ये पूरे एरिया इन्फ्लेम्ड हो जाता है, म्यूकस नहीं होता, लेकिन बॉडी का जो सिस्टम है वो ये समझता है कि यहाँ पर म्यूकस है करके, तो उसको एक्सपेल आउट करने के लिए बार बार उसको खांसी के लिए मजबूर करता है। यहाँ पर हमारा सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, वो मैं आपको आगे बताऊँगा। और दूसरा कारण है इसका म्यूकस जमा हो गया। अगर यहाँ पर म्यूकस जमा हो गया तो फिर ये म्यूकस कट के बाहर निकालेगा, वही हमारा बलगम के रूप में बाहर आता है। अब एलोपैथ में इसका समाधान क्या देते हैं, देखिए होता क्या है, अभी म्यूकस को काटने के लिए वो देते हैं म्यूकोलिटिक एजेंट, यानी प्रोमैक्सिन या एंड्रोक्सोल। एक देंगे वो ब्रोंकोडायलेटर में देंगे वो या तो लिवोसाल्बुटामोल, टर्बोटालिन देंगे या साल्बुटामोल। एक देंगे वो आपको म्यूकोकाइनेटिक, यानी म्यूकस को एक्सपेल आउट करने के लिए, ग्लोफेरेसिन वगैरह जो भी देंगे। एक एंटीबैक्टीरियल देंगे, एक एंटी इन्फ्लेमेटरी देंगे, दिस इज व्हाट इज एक एंटी एलर्जी। ये कंप्लीट मेडिकेशन है उनका। बट हमने रूट कॉज पे काम नहीं किया कि वो क्यों आया, कारण इन्फ्लामेशन हुआ तो क्यों हुआ। अगर अस्थमेटिक पेशेंट है, अस्थमेटिक का इन्फ्लामेशन हो रहा है तो क्यों हो रहा है इन्फ्लामेशन, एंटी इन्फ्लामेटरी देते रहिए, सबसाइड होता रहेगा, लेकिन उसके रूट कॉज को हमने खत्म नहीं किया। एनीवे, तो दिस इज व्हाट इज द कंप्लीट मेडिकेशन व्हाट दे आर गिविंग। बट हियर वी डोंट यूज एनी मेडिकेशन और नाइदर वी यूज मेडिकेशन नॉर वी यूज एनी इंस्ट्रूमेंट। हम नेचुरल तरीके से पॉइंट्स शरीर के कुछ दबा के शरीर के इंटरनल ऑर्गन को ठीक कर देते हैं, उससे शरीर ठीक हो जाता है। ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको फिर से दोबारा रिवाइंड करके समझिएगा। मैं जल्दी में भूल गया बहुत सारी चीज़ें, और आप इसको अच्छी तरह से अंडरस्टैंड करें तो खांसी को समझेंगे। और वीडियो को अगर आपको इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगती है तो आप इसको शेयर करें अपने फ्रेंड्स से, सो दैट कि चैनल मेरा छोटा सा है, बहुत ज़्यादा लोगों तक रीच नहीं है इसकी, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसका बेनिफिट अधिक से अधिक लोग लें। अब मैं आपको जो ट्रीटमेंट बताने जा रहा हूँ इसका, हाँ मैं एक और चीज़ भूल गया। यहाँ पर क्या होता है कि सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम जिसकी मैं बात कर रहा था, कि ये एक्चुअली होता क्या है कि जब खांसी क्रॉनिक हो जाती है तो वो अस्थमा में कन्वर्ट हो जाती है। और जब अस्थमा होता है, ये अस्थमा जेनेटिक भी होता है, हेरिडिटी के कारण भी हो सकता है। ये अस्थमा जब एग्रीवेट होता है तो ये खांसी का कारण बनता है। अब इसमें अस्थमा में भी कैटेगरीज आ जाती हैं कि आपको ब्रोंकियल अस्थमा है, नॉर्मल अस्थमा है या कार्डियक अस्थमा है। जैसे अगर सांस फूल रही है आपकी हर समय तो आपको ब्रोंकियल अस्थमा है। अगर आपको जो है सीढ़ी चढ़ते उतरते ही सांस फूल रही है और क्या कहते हैं खांसी आ रही है बहुत ज़्यादा और रिलैक्स करते हैं आप तो आराम हो जाता है, तो दैट मीन्स कार्डियक अस्थमा, दैट इज समवेयर इट इज़ रिलेटेड टू द हार्ट। अब हम आगे बात करते हैं कि पैरासिम्पैथेटिक और सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम इसमें कैसे काम करता है। देखिए, सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम हमें किसी भी चीज़ को फाइट और फ्लाइट करने के लिए कंपेल करता है कि हम को कोई भी डेंजर आ जाए। मान लीजिए हम यहाँ बैठे हैं, अचानक से आप बेडरूम में बैठे हैं, बेडरूम से अचानक नीचे उतरे, आपको एक काला नाग दिख गया वहाँ पर, तो क्या होगा, आप दो कंडीशन आपके सामने होंगी, या तो आप उस नाग को फाइट करो उसके साथ या फिर वहाँ से तुरंत भागो। आपके शरीर की स्थिति कैसी भी हो, चाहे आप कितने बीमार हों चाहे स्वस्थ हों, लेकिन अंदर से आपका सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम आपको उस स्थिति से लड़ने के लिए तैयार कर देगा। आप कितने भी बीमार हैं, कितने भी कमज़ोर हैं, लेकिन एकदम से आपकी जो हार्ट बीट बढ़ जाएगी, ब्लड हार्ट पंपिंग ब्लड तेज़ शुरू कर देगा, आपकी जितनी भी ब्लड वेसल्स हैं फैल जाएंगी, ब्लड सर्कुलेशन तेज़ हो जाएगा, आपकी सांसें तेज़ चलने लगेंगी, आपके जो है स्प्लिंटर है, चाहे यूरिन का हो या एनस का हो, वो स्प्लिंटर आपके या तो टाइट हो जाएंगे या लूज हो जाएंगे। तो आपने देखा होगा कई लोग डर के मारे जो है उनकी पैंट में पेशाब हो जाती है या पट्टी हो जाती है, तो वो इसी कारण से होती है, उसका कोई वो नहीं है। तो इसमें क्या होता है कि सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम ने जब ये सारी चीज़ कर दी और अचानक फिर आपको पता चला कि वो सांप तो नकली था, किसी बच्चे ने मजाक किया, तो क्या हो गया, फिर आपकी सब चीज़ें धीरे धीरे नॉर्मल हो गई। इस बीच में आपका पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हुआ, तो सब चीज़ को नॉर्मल कर दिया। देखिए, सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट होने में फ्रैक्शन ऑफ सेकंड लगता है, लेकिन पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्शन में आने में टाइम लगता है। तो आपने देखते हैं आप बहुत धीरे धीरे करके आपके सब चीज़ें नॉर्मल होती हैं।
अब अस्थमा के केस में क्या होता है कि हमारा पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम पहले से ही एग्रीवेट हो जाता है। सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम नॉर्मल है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एग्रीवेट हो गया। तो हमारी ब्लड वेसल जो फैली हुई थी, सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम ने अगर ब्लड वेसल्स को फैलाया है तो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम इसको कॉन्स्ट्रिक्ट कर देगा। लेकिन सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम ने कुछ नहीं किया, ये ब्लड वेसल ऐसी ही है। पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एग्रीवेट हुआ, इसलिए इस ब्लड वेसल को और कॉन्स्ट्रिक्ट कर दिया। तो यहाँ से ब्लड का फ्लो, एयर का फ्लो, जो भी एयर वेज है वो भी नैरो हो गए। तो दिस इज़ व्हाट इज अस्थमा। ओके, अब इससे ज़्यादा डिटेल में नहीं आता है, वीडियो बहुत लंबा हो गया, 15 मिनट का। आइए अब मैं आपको इसके ट्रीटमेंट और ट्रीटमेंट पार्ट में छोटे से ट्रीटमेंट पार्ट। मैडम आप क्या कर रही हैं, आप जो आपको इसको घर में देती हैं वो जरा अदरक वाला बताइए तो। हाँ, घर में मैं इसको क्या बोलते हैं, अदरक देती हूँ। अदरक को हल्का सा भून लिया, भूनने के बाद उसको क्या बोलते हैं, उसके छिक्कल उतार लिए, फिर उसको पीस के, फिर उसमें शहद हो गया, हल्दी में मिला के, और उसको फिर गुड़ में मिला के वैसे उसको मैं चटा देती हूँ। इसमें आप शहद या गुड़ दोनों में से कोई एक ऑप्शन ले सकते हैं। ठीक है। दूसरा एक और है कि दालचीनी का पाउडर, दालचीनी को पीस लीजिए, उसको शहद में मिला लीजिए और उससे फिर उंगली से धीरे धीरे करके चाटिए। ये तरीका है। अब मैडम ये ट्रीटमेंट देंगी, मैं वीडियो रिकॉर्ड करूँगा। ठीक है, तो मैडम क्या ट्रीटमेंट देंगी पहले इनको आप? मैं इसको मेडुला देती हूँ। जी हाँ, आज हम मेडुला का ट्रीटमेंट से आपकी खांसी ठीक करेंगे। आप भी करके देखिए ना इसको। आप इसको खांसी हो रही है, आजमा के देखिए, और क्या किस सीक्वेंस में देना है वो सीक्वेंस आपको मैडम बताएंगे अभी, और उसी सीक्वेंस में दे दीजिए और देखिए आपकी खांसी में आपको ऑलमोस्ट 50% आराम तो अभी 10 मिनट मिल जाएगा। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। विद दिस आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल पर नए पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से मैं बहुत सारे ऐसी यूज़फुल टिप्स आपको देता रहता हूँ। खांसी का ये मेरे पास बहुत लोगों का आया था पहले, बीच में एक्चुअली कोई इस तरह का पेशेंट नहीं आ पाया, इसलिए मैं ये वीडियो नहीं बना पाया, क्योंकि वीडियो की सार्थकता तभी होती है जब कोई पेशेंट उसके साथ बैठा हुआ ऐसा। नहीं तो वीडियो तो मैं बहुत सारे ऐसे ही बना दूँ, अपने आप पे ट्रीटमेंट लेके बना दूँ, तो उसकी सार्थकता भी होनी चाहिए, तभी लोगों को विश्वास भी आता है। और फिर चैनल मेरा नया है तो लोगों को विश्वास भी तभी आएगा जब मैं एविडेंस के साथ उसको आपके सामने प्रस्तुत करूँगा। तो विद दिस थैंक यू वेरी मच। मैं आप वीडियो देखिए और एक मंत्र का जाप करते रहिए, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः। जय हिंद, जय भारत। अब देखिए वीडियो अब देखिए कीर्ति मैडम ट्रीटमेंट देगी अपने बच्चे को। इन्होंने क्या किया, पाउडर लगाया दोनों तरफ, और लेफ़्ट साइड में जो इन्होंने किया मैं दिखाता हूँ। 30 मेडुला का मतलब 60 टाइम्स ये रब करेंगी कान के नीचे से। देखिए ऐसे करके 60 टाइम्स रब करना है नीचे को। देखिए 60 टाइम्स उन्होंने लेफ़्ट साइड में कर लिया रब। अब 60 टाइम में राइट साइड में आप जगह कर देखिए, ये ईयर लोब से गर्दन की ओर ऐसे नीचे की ओर करना है। मेडुला कहते हैं इसको, 30 मेडुला। सिंगल में करेंगे तो 60 हो जाएगा, पेयर्स में करेंगे तो 30 काउंट होगा। 30 मेडुला। इस 30 मेडुला को देने के बाद आपको 2 मिनट का गैप देना है। देखिए इन्होंने 30 मेडुला दे दिया, और अब क्या करेंगे, ऑक्सीजन ट्रीटमेंट देंगे। देखिए मैडम 12 बार ऊपर को रब करना है, लेफ़्ट में 12 बार राइट में, फिर 12 बार लेफ़्ट में, फिर 12 बार राइट में। बच्चे को इस पोजीशन में लेटा देंगे, जिसको भी ट्रीटमेंट देना है आपने। फिर हाथ में आपने ऐसे रखना है, हाथ सीधा कर दीजिए मैडम, सीधा। देखिए 6 बार इन्होंने लेफ़्ट साइड में किया, और 6 बार इन्होंने राइट साइड में करेंगे हाथ में। 1 2 4 5 6 2 6। अब ठीक, अब ये बच्चा ऐसा बैक साइड में बैठ गया, और बैक साइड की ओर करके ऐसे इस पोजीशन लेट जाएगा। अब राइट साइड में पहली बार 9 बार ऊपर की ओर रब करना है, 9 बार, फिर लेफ़्ट साइड में, फिर 9 बार राइट साइड में, फिर 9 बार लेफ़्ट साइड में। इसके बाद ये वी बनाया, 6 बार आपको ये करना है। ये 6 बार किया। अब इन्होंने ये स्पाइन के ऊपर आई बनाना है, आई के ऐसे कर 1 2 3 4 ऐसे करके 20 बार करना है इन्होंने।
हाँ, अब ये 20 बार वी करके स्पाइन के दोनों तरफ देखिए, गौर से देखिए, इन्होंने दोनों उंगलियों के बीच में गैप रखा हुआ है, दोनों उंगलियों के बीच में स्पाइन है, और ये ऊपर से नीचे जाएगा, नीचे से ऊपर जाएगा, तब 1 काउंट होगा। एक ये इस ढंग से 20 बार करना है ये। इसके बाद 20 बार वो करने के बाद 20 बार यू बनाना है। ये देखिए, ये पूरा 1 काउंट हुआ, यू बनाना है ऐसे स्पाइन के ऊपर नहीं, स्पाइन के अगल बगल से ये 1 काउंट होगा। ऐसे 20 बार करना है। अब फिर से 9 इधर करने हैं, 9 राइट में करने, 1 मिनट जाना, और हाथ खड़ा जी, फिर 9 इधर, 9 इधर, फिर 9 इधर, फिर 9 इधर, 2 बार करना है। अब उसके बाद 6 टाइम्स ये वी करके शोल्डर्स के मसल्स को प्रेस देना है। ये हो गया। इसके बाद अब बच्चे को सीधा कर देना है, या जिस पेशेंट को भी ट्रीटमेंट दे रहे हैं आप सीधा। इसके बाद फिर से 12 12 12 12 इसके बाद ये 6 और 6 बाएं हाथ में, 6 दाहिने हाथ में। ये पूरा ऑक्सीजन का ट्रीटमेंट पूरा हो गया। ये अगर आप दे सकते हैं तो बहुत अच्छा है। अगर मान लीजिए ये ट्रीटमेंट भी आप नहीं दे पा रहे हैं, अगर आप ने पहले 30 मेडुला दे दिया और उसके बाद अगर ये ट्रीटमेंट आप अपने हाथ से तो नहीं ले पाएंगे, कोई और ही होगा देने वाला, लेकिन इसके बाद का जो ट्रीटमेंट है वो आप बहुत आसानी से अपने आप कर सकते हैं। और वो ट्रीटमेंट, ये 30 मेडुला आप दिन में 2 बार ले लीजिए, ऑक्सीजन ट्रीटमेंट दिन में 2 बार ले लीजिए। और अगर इसके बाद का जो ट्रीटमेंट है, जो आप अपने हाथ से भी ले सकते हैं, जो अभी मैडम करके दिखाएंगी, इसको आप दिन में 3 बार, 4 बार, 5 बार, जितनी बार लेंगे आपको उतना ज़्यादा आराम मिलेगा। अभी वो 5, इसके बाद फिर आपने 2 मिनट का और ब्रेक देना है। 2 मिनट के ब्रेक के बाद फिर वो ट्रीटमेंट देना है। क्या तुम 16 ही दूंगी ना? हाँ, अब ये हो गया, 2 मिनट हो गए हमारे। अब क्या करना है, अब आया, अभी तो हमने ये सब पूरा तैयारी करी है जो खांसी के ट्रीटमेंट को देने के लिए। अब जो एक्चुअल ट्रीटमेंट है वो अब आया है। इसमें क्या करेंगे हम, पहले 5 मेडुला देंगे। 5 मेडुला का मतलब मैं इधर से दिखाता हूँ, 10 बार। ये थैंक यू मैडम, मैडम दीजिए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अब ये 10 इस साइड में करेंगे, राइट साइड में। 10 बार। अब इसके बाद ठीक आपको 30 सेकंड का ब्रेक देना है। 30 सेकंड के ब्रेक के बाद ये 5 मेडुला हमने दिया, क्यों दिया ये मैं आपको बताऊं। ये हमारी ट्राइजेमिनल नर्व्स है, उसको स्टिमुलेट करने के लिए, जो कि सेंसरी और मोटर दोनों फंक्शनिंग करती है। और इसके बाद 30 सेकंड के बाद ही 15 मेडुला देंगे। 15 का मतलब एक हाथ से करेंगे तो 30। आप ये मंत्र याद कर लीजिए, 10 30 10। खांसी में इस मंत्र का आपको बहुत फ़ायदा करेगा। 10 30 10 मतलब 10 मेडुला आपने लेने सिंगल वाले, फिर इसके बाद 30 सेकंड गैप, फिर 30 लेने हैं, फिर 30 सेकंड गैप, फिर 10 लेने हैं। ऐसा फिर 2 मिनट का गैप देंगे। इस प्रोसेस को फिर रिपीट करेंगे, फिर 2 मिनट का गैप देंगे, इस प्रोसेस को फिर रिपीट करेंगे। मतलब ये पूरा का पूरा प्रोसेस 3 बार रिपीट होगा। इसके बाद इसको आप दिन में 3-4 बार करेंगे तो आपको खांसी से एक ही दिन में बहुत आराम मिल जाएगा। हाँ, अब कर दीजिए। अब देखिए तो 30 सेकंड हो चुके हैं। अभी 30 मेडुला करेंगे, मतलब 15 करेंगे, मतलब अपने एक हाथ से सिंगल 30। अब 30 ये राइट कर रही है। देखिए अब फिर 30 सेकंड हो गया है। 30 सेकंड के बाद फिर ये 5 करेंगे, मतलब 10 बार। एक उंगली से करेंगे तो 10, पेयर में करेंगे तो 5। पहले इन्होंने 10 बार किया नीचे को सिंगल हैंड से, सिंगल फिंगर से, ये अकेली उंगली। उसके बाद फिर 30 सेकंड के बाद 30 बार किया, फिर दोनों साइड में, फिर 30 सेकंड के बाद 10 बार किया। मतलब 10 वाला जो है 5 मेडुला,
ट्राइजेमिनल नर्व्स के लिए 30 बार वाला 15 मेडुला, वो आपको एस्टाइल कोलिन के लिए, और 5 वाला फिर से मैंने बता दिया। तो ये मंत्र याद रखिए 10 30 10। इसको आपको 30-30 सेकंड के गैप में लेना है और ये सारा का प्रोसेस 3 बार रिपीट करना है 2 मिनट 2-2 मिनट के गैप में। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।